पर की ओर आज हम कुछ यूनिक जाने वाले हैं। आज का सफ़र हमारा कुछ अलग होने वाला है। हम जाने वाले हैं रोहना, जो कि बहुत ही अंदर जंगल में है, बहुत ही घनघोर जंगल है। ये कुन्ना रैयत ये बचा हुआ है 10 किलोमीटर यहाँ से। बहुत ही अंदर में है एक गांव, जो कि प्रकृति की गोद में बसा हुआ है। और हमारे पीछे बैठे हमारे नयन जो आंखों को बहुत ही सुख देने वाले नयन मित्र मंडली के हमारे बहुत ही शानदार कलाकार हैं वो। और हम आगे बढ़ रहे हैं, तो देखते हैं आगे हमको क्या क्या मिलता है। बहुत सारी शानदारें लटाएं देखने को मिल रही है हमें। और बहुत ही शानदार इंजॉय करते हुए हम लोग यहाँ पर चल रहे हैं। बहुत ही शानदार पहाड़, इधर साइड से तो बहुत ही खतरनाक है गाइस, बड़े बड़े वृक्ष लगे हुए हैं। और यहाँ पर ना जानू कितने प्रकार के जड़ी बूटियाँ भी मिलती है यहाँ पे। हमें ऐसा सुनने को मिला था, हमने पूछा था पीछे, और पीछे एक बंजारी थी, बट हमने वहाँ पे किसी से पूछा तो हमने बोला थोड़ा अंदर जाओ, अंदर और अच्छी अच्छी चीज़ें मिलेगी आपको देखने को। तो अभी मिलते हैं आगे, फिर दिखाता हूँ मैं आपको थोड़ा सा कुछ अच्छा सा दिख जाए तो गाइस देखो, हमको यहाँ से सूर्य बहुत ही शानदार प्रकाश और बेहद ही शानदार रोशनी आ रही है यहाँ पर सूर्य के प्रकाश के द्वारा। और एक भैया हमको चलते हुए यहाँ से मिल गए, और फिर एक और भैया मिल गए। मतलब यहाँ से आवागमन का रास्ता है, और यहाँ से उधर जंगल तमाम। और बहुत ही शानदार दृश्य हमको देखने को मिलता है। हालांकि रोड भी बहुत प्यारा है, मज़ा ही आ जाता है गाइस ऐसे घूमने में। आप भी कभी आओ, सही हमारा मज़ा आ जाता है। और आपको यहाँ मिलते हैं दादाजी से, हम पूछेंगे कि रोहना कितनी दूर है। दादाजी ये रोहना कितनी दूर है? रोहना? हाँ, यहाँ से आएंगे वो 3-4 किलोमीटर। 3-4 किलोमीटर में है। हाँ। चलो ठीक है। दापका से इधर घुसना पड़ता है। दापका से? हाँ। चलो ठीक है। दादाजी दिल के बहुत ही साफ से पूछा कि वो कितनी दूर है, तो उन्होंने बताया कि बेटा आगे से आगे घूमना है 4-5 किलोमीटर, फिर हमको दापका मिल जाएगा। दापका से फिर कटना है हमको रोहना के लिए। और बहुत ही शानदार तो बहुत ही प्यारा है। हमारे कैमरे की नजर जाएगी, ये गांव में आ गए हैं हम लोग। यहाँ का प्राथमिक शाला है ये आडमपरी। और ये देख सकते हो भाई, इधर साइड का तो बहुत ही शानदार है, लाजवाब है यार। प्रकार हम लोग बहुत ही शानदार व्यू पॉइंट देखने को मिल जाता है गाइस। आई होप आप ठीक होंगे और मस्त होंगे। और हम चलते हैं, मिलते हैं अगले ब्लॉग में। गुड बाय।